ವಾದು ವಾದು ಅಯ ಆಬ ಚಸಕಾತ ವೆಸ್ಪಿ ಆನ ನೀತಣ ಹೀಲ ಬೀಚ ನಾಂಗೆ ಹೀಮು ಓನೀತಣ ಮಾನಿ ಬೀಚ ಓನಿಯೋ ತಾಕಿ ಬೀತಾಮು ನಾತಣ ಮಾನಿ ಬೀಚ ನೀನು ಓಮು ನೀತಣ ಮಾನಿ ಬೀಚ ನಾಂಗೆ ಹೀಮು ಎದಗಾಲೆ ಮರು ಚಸ ಕಮ ಕಿನ ವಾದು ವಾದು ಅಯ ಆಬ ರೊಂಡ ಕತ ಅನ ଆଗରେ ଅଜାଙ୍କର ଜ୍ଞାନ ଶିଖି ବାପା ମା' କରିଲେ, ବାପା ମାଆଙ୍କର ଜ୍ଞାନ ଶିଖି ମୁଁ କରୁଛି। ବାପା ମା' କରୁଥିଲେ ଡଙ୍ଗରେ, ମୁଁ କହିଲି ବାପାକୁ ଯେବେ ନାହିଁ ବାପା ଆମେ ତୁମେ କରିବା ବିହନକୁ କେବେ ହଜେଇବା ନାହିଁ। ଆଗକାଳ ତୁମେ କାହୁଥିଲ ଶକ୍ତି ଜ୍ଞାନ ପାଉଥିଲ, ମାତ୍ର ଏବେ ଯାହା ଆମେ ସେ ଜିନିଷ ଛାଡ଼ିକି ହଇରାଣ ହେଉଛୁ, ଏ କେରଳ ବେଙ୍ଗଲୋର ଯାଇକି କିଛି ଫାଇଦା ନାହିଁ। ତୁମର ଜ୍ଞାନକୁ ମୋର ହୃଦୟରେ ରଖିବି, ତାହା ସେ ବିହନ ତୁମେ ଯେମିତି ତୁମେ ରଖୁଥିଲ ସେମିତି ମୁଁ ରଖିବି, ତାପରେ ଯେମିତି ଚାଷବାସ କରୁଥିଲୁ ମୁଁ ସେମିତି କରିବି। ତାପରେ ବାପା କହିଲା ସତ କଥା, ହଉ ଏ ବର୍ଷ ଷ୍ଟାର୍ଟିଂ କର ବୋଲି କହିଲା। ତାପରେ ଷ୍ଟାର୍ଟିଂ କଲେ, ବାପା ଡଙ୍ଗରେ କରୁଥିଲା, ମୁଁ ଗୁଡ଼ିଆରେ ଦେଖିଲି। ବାପା ଯାହାକି ଏଠା ମୁଁ ଡଙ୍ଗରେ ଦେଖିଥିଲି ତୁ ଗୁଡ଼ିଆରେ ଦେଖେଇଲୁ, ମାତ୍ର ବହୁତ ଖୁସି ଲାଗୁଛି। ଏ ଜିନିଷ ଗୁଡ଼ିକ ଆମେ ଆଗରେ ଖାଉଥିଲୁ, ଖାଇକି ବଞ୍ଚୁଥିଲୁ, ଏବେ ମରୁଟି ଜ୍ଞାନ ପାଇଲୁ ତୁ। ତୁ ହେଲ ବଡ଼ ପୁଅ, ତୁ ଲୋକମାନଙ୍କୁ ଶିଖେଇ ପାରିବ, ତୋରଟି ଲୋକମାନେ ଶିଖିପାରିବେ। ଏଟା ତ ଆଗରୁ ଚାଷ କରିକରି ଆସୁଛୁ, ଆମେ ନିଜେ ବିହନ ଆମେ ନିଜେ କରୁଥିଲୁ। ଏ ଯେଉଁ ବିହନଟା ଏମିତି ସରକାରୀ ବିହନ ଆସିବା ଯୋଗୁଁ କେତେ ଗୁଡ଼ିଏ ବିହନ ଆମର ଲୋପ ହୋଇଯାଇଥିଲା। ଏବେକୁ ଆହୁରି 10 ବର୍ଷ ଏଠି ଆମର ଯେଉଁ ବାବୁମାନେ ଆସିଲେ ଲିଭିଙ୍ଗ ପାରମ, ସେମାନେ ଆଉ କେତେ ଗୁଡ଼ିଏ ବିହନ ଆମକୁ ଯୋଗାଇ ଦେବାରୁ ସେ ବିହନ ଆମ ପାଖରେ ବେଶୀ ନିଜ ବିହନ ହେଇକରି ଆମେ ପ୍ରତ୍ୟେକ ବିହନ ମାନେ ମାଣ୍ଡିଆ, ମକା, କ୍ଷୀରଜନା, ବାଜରା ଏଇଟା ମାନେ କେତେ ଗୁଡ଼ିଏ ତାଙ୍କେ ଦେଇଛନ୍ତି। ସବୁ ପ୍ରତ୍ୟେକ ମାନେ ପନିପରିବାଠାରୁ ଆରମ୍ଭ କରି ମରିଚ, ବାଇଗଣ, ଟମାଟା ଏଇଟା ସବୁ ମିଶାଇ କରି ମୋର ପାଖରେ 72 ବିହନ ଏବେକୁ କରୁଛି। ଭାଇ ମୋତେ କୁହନ୍ତୁ ଯେ ଆପଣଙ୍କର ଏଇ ଜାଗାରେ ଏଇଟା କେତେ ଜାଗାରେ ଆପଣ କରିଛନ୍ତି? ଏଇଟା ଅଧା ଏକରରେ ଏଇଟା 75 ପ୍ରକାର ବିହନ ପଡ଼ିଛି। ଏ କ'ଣ କ'ଣ ଲଗାଇଛନ୍ତି ଏଠି? ବେରି, ତାପରେ ଅଳସୀ, ରାଶି, ତାପରେ ଜନା, କେଳଜନା, ମକା, କାନ୍ଦଳ, ତାପରେ ଡଙ୍ଗରଡ଼ି, ତାପରେ ଝୁଡ଼ୁଙ୍ଗ, ଜହ୍ନି, ଇଏ କାକୁଡ଼ି, କାହିଁକି ବୋଇଲେ ଦେଖ ଆମର ବୁଢ଼ାମାନେ କହିଛନ୍ତି ମିଶ୍ରିତ ଚାଷ ହେଉଛି ଲାଭଜନକ ଚାଷ, ଯେ ଗୋଟେ ପରେ ଗୋଟେ ଗୋଟେ ପରେ ଗୋଟେ ଆସିବ। ତାପରେ ଯଦି ବର୍ଷା ଯଦି କମିଯିବ ତାହେଲେ ଗୋଟେ ନହେଲେ ଗୋଟେ ଆମେ ପାଇପାରିବୁ, କିନ୍ତୁ ଆମର ବିହନଟା ବୁଢ଼ିବ ନାହିଁ। ଏଇଟା ପ୍ରକୃତିରେ ଯିଏ ଚଟବାଲା ସେ ଆଗରେ ପାଚିବ, ଯିଏ ବଡ଼ବାଲା ବେଗି ବେଗି ଉପରକୁ ବଢ଼ନ୍ତି। ବଡ଼ବାଲାକୁ ଖାଦ୍ୟ ଦେବ ସେ ସାନବାଲା, କାହିଁକି ସେ ବେଗି ମରିଯିବ, ତାର ପତ୍ର ଜଳିକି ସେଠି କୁଇଁଯିବ, ସେ ତାହାର ଆହାର ପାହିଲା। ତାପରେ ସେ କରା ହେଉଥିଲେ ବହୁତ କରା ତାକୁ ବାଜିଲା ନାହିଁ, ବର୍ଷା ହେଉଥିଲେ ବହୁତ ବର୍ଷା ତାକୁ ବାଜିଲା ନାହିଁ। ये जो डाइवर्सिटी है, सीड डाइवर्सिटी, क्रॉप डाइवर्सिटी और एक एक स्पीसीज का बहुत सारे वैरायटीज और उसके साथ मिश्रित खेती का जो पारंपरिक ज्ञान, ये सब जिंदा है। तो किसानों जो डाइवर्सिटी जिंदा रख रखाव कर रहे हैं, वो ही किसानों को भी रख रखाव करते हैं। ये सारा भारत में एक ही पिक्चर है।
जहाँ जहाँ ये परंपरागत कृषि पद्धति और बीजों जिंदा है, वहाँ किसानों भी जिंदा है। डर लगे हल्दी का लगे और सेटा सरी कर सब सर कर और कम आइब करा मस और कम आइब एटी कांगु सुमा कंदल जुड़ुंग सब जना एटा सब आम करा मस्ट कम आरंभ कर डंगर डंगर कौन कौन चाष कर डंगर जना जुड़ुंग आटिका हल्दी सेटिका जुड़ुंग सेटिका से कंदा सेटिका से कटी सेटिका सब चाष डंगर चाष मन कर देखा जा रायगढ़ जिले में गोटे जेके पेपर मिल अच्छे आ बहुत जगार से नर्सरी करें कलिकटासर आई नर्सरी मध्यम लोक मान बहुत सुविधा सुजोग दूसरी आपण मैंने कौन पाई से भाया नर्सरी कले एरिया जगार नर्सरी करवाटार कौन से पहाड़ मानक नवीन पट्टनायक जो से डंगर जमी बिकली से प्रकार हम बोली आम भी चिंता कले फॉरेस्ट गार्ड आसिले आसिक से मैंने नर्सरी कले नर्सरी कलापर आम गोटे चिंता कल जो पहाड़ भितर से गच गुड़ाक लगे गाई छरवाई बोल कि आम मानक जग ना बोली आम चिंता कल से गोटे बसिकी समस्त हो गए बैठक आलोचना कल आपण को जी कह से प्लांटेसन कर क्षति छाड़ दि आपन को छाड़ी देबे ना हाँ छाड़ पारू ना एटा जो आम छाड़ू आहरी आम जीवन रहा गोरे गोर हूँ सही गाध्यापाई हूँ आमर ए जंगल एक सवाल है जी इस 10 साल से आप इस एरिया में आप रह रहे हैं 10 साल से इस इलाका में पर्यावरण का ऊपर क्या बदलाव आया है वो थोड़ा उसका बारे में थोड़ा बताइए। मैं जब आए थे उससे पहले से ही जानकारी थी कि यहाँ रायगढ़ जिले में और आसपास को जो जितने ज़िले हैं वहाँ बहुत किस्म का बांस बैम्बूस थे लेकिन हम जब से यहाँ आना शुरू कर दिया काम शुरू कर दिया तो एक इंच भी बांस का कोई टुकड़ा भी जंगल में नहीं मिलती। इसके प्रधान कारण है कि जे के पूर में जे के पेपर मिल्स ने वो सारे इलाके के सारे ज़िला के जितने सारे बैम्बू का ग्रोव्स थे बैम्बू क्लम्प्स वो सब पूरा सफा कर दी। तेणुक आम से चाषटा को यूरिया डीएपी किसी देवु ना से आष कि पकेबू ना से आम विष पकेबा आख भी मरवे जहाँ पशुपक्षी भी मरवे तेणुक जमी भी नष्ट तापर लास्ट को बहुत लोक मैंने भी हईराण हे तेणुक से आम देवुनु डंगर चाषर कि औषध पड़ब ना आम खावापमको देहरे शांति लगे रक्तपाई भी आमको पुष्टि लगे तेणुक से चाषटा आम आरंभ कर सारा दुनिया में एग्रो इकोलॉजी का जितने सारे एक्सपेरिमेंट भी और अभी तक चल रहा है मैं भी कर रहा हूँ ये मिक्स क्रॉपिंग मल्टीपल क्रॉपिंग एंड ट्रेडिशनल सीड्स पारंपरिक बीजों के ऊपर निर्भर और जब तक वो पारंपरिक बीज और पद्धति चलेगा तब तक एक्सटर्नल कोई एजेंसी वो कर्ज करने का ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि कर्ज करने का जो ज़रूरत है एक्सटर्नल को मटेरियल खरीदने के लिए खाद हो पेस्टिसाइड्स हो हर्बिसाइड्स हो कुछ भी खरीदने का ज़रूरत नहीं है
अतिरिक्त कर्ज करने की भी कोई जरूरत नहीं होगी। ए माटीरु आमर जन्म, ए माटी को जदि विष देबी निजे माता पिता को विष देले असुविधा हेबो नाही सिना। ए माटी के जदि विष दे कि काहे कि मु अ दुख पाइबी, मोर आत्मा रे डाकिला ए माटी को मु विष देबी नाही। ଭାଇ ମିଶ୍ରିତ ଚାଷ ହଉ କି ଆପଣଙ୍କର ଡଙ୍ଗର ଚାଷ ଯେଉଁ କରୁଛନ୍ତି, ସେଥିଲାଗି ସରକାରଙ୍କ ତରଫରୁ କିଛି ସାହାଯ୍ୟ ସହଯୋଗ ମିଳୁଛି? ନାଇଁ, ସାହାଯ୍ୟ ସହଯୋଗ ମିଳୁଥିଲା ଆମ ଗୁଡ଼ି କେତେ ପହଞ୍ଚିଥାନ୍ତା। ଏବେ ଏବେ ଆଗା ଟିକେ ଏ ସାହାଯ୍ୟ ପାଇଁ ଗୋଟେ ମାସକୁ ଲୋକ ପିଛା 5 kg ମିଳୁଛି। ତାପରେ ଆଉ କ'ଣ ଆମକୁ ସାହାଯ୍ୟ ଦେଉଛି ସେଇଟା ଆଗା ଟିକେ ସାହାଯ୍ୟ। जो किसान ट्रैक्टर खरीदते हैं और पंप सेट खरीदते हैं उसको इंसेंटिव दे रहे हैं, कुछ सब्सिडी के सब्सिडी दे रहे हैं, तेल के ऊपर सब्सिडी हो रहा है, इलेक्ट्रिसिटी के ऊपर सब्सिडी दे रहा है, एक फर्टिलाइज़र के ऊपर केमिकल फर्टिलाइज़र के ऊपर सब्सिडी दे रहे हैं। लेकिन जो किसान इसके इस्तेमाल नहीं करते हैं उसका कोई इंसेंटिव नहीं है। सब्सिडी तो नहीं चाहिए, ऑर्गेनिक फार्मर जो सस्टेनेबल एग्रीकल्चर जो प्रैक्टिस कर रहे हैं उसका कोई रुपया नहीं ज़रूरी है, लेकिन उनका इंसेंटिव ज़रूरी है, चाहे मॉनेटरी इंसेंटिव और मॉरल इंसेंटिव, कोई सपोर्ट कि हाँ भाई तुम बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, तुम देश बचा रहे हो, तुम ज़मीन बचा रहे हो, तो इसलिए तुमको ये अवार्ड देना चाहिए। तो ये अवार्ड सिर्फ एक सर्टिफिकेट नहीं, उसका कोई मटेरियल एक सपोर्ट इंसेंटिव देना वो उसका देना चाहिए, ये एक पॉलिसी होना चाहिए। ସବୁଦିନ କଷ୍ଟ ପଡ଼ିଛୁ, ପଇସା ଯଦି ହେଉନାହିଁ ଜଙ୍ଗଲକୁ ଯାଇକି ଆମେ କନ୍ଦା ଆଣିକରି ବିକିକି ପଇସା ପାଉଛୁ, ତାପରେ ଚାଷବାସ କରିବାଟା ମଧ୍ୟ ଆମକୁ ଖାଇବା ପାଇଁ ହେଉଛି, ବିହନ ରଖୁଛୁ, ସେଥିପାଇଁ ଆମେ କମ୍ପାନୀ ଉପରକୁ ଯାଉନୁ କି କମ୍ପାନୀ ପାଖରେ ବି ଆମେ ଋଣ କରୁନୁ କି କାହାକୁ ସରକାର ପାଖରେ ବି ଆମେ ଋଣ କରୁନୁ। ତାପରେ ଆମେ ମଧ୍ୟ ନାହିଁ ଆମକୁ ଖାଇବାକୁ ନାହିଁ ବୋଲିକି କି ଭିକ ବି ମାଗିନୁ, କିନ୍ତୁ ଆମେ ନିଜେ କଠିକି ଆମେ ଖାଉଛୁ, ନିଜେ ଚାଷବାସ କରିକି ଆମେ ବଞ୍ଚୁଛୁ, ବିହନ ପାଇଁ ବି କାହାକୁ ମାଗୁନୁ। ଯେଉଁ ଖୁଦକୁଶି ଅଭି ଅଭି ଜ୍ୟାଦା ବଢ଼ତା ଯା ରହା ହେ ଉସକୋ ଦେଖକର ହମାରା ଯେଉଁ ପାରମ୍ପରିକ ମିଶ୍ରିତ ଖେତି ହେ ଓ ଏକ ବିକଳ୍ପ ଦେ ସକତା ହେ କ୍ୟା? सिर्फ मिश्रित खेती तो अवश्य ही एक विकल्प है, लेकिन मिश्रित खेती के साथ साथ इसका पारंपरिक जो ज्ञान है वो ज्ञान भी बहुत ज़रूरी है। सिर्फ वो मैकेनिकल ऐसा कि 20 किस्म का क्रॉप्स है वो एक साथ लगा देंगे ऐसा वो सस्टेनेबल नहीं हो पाएगा। उसका भी ये भी ज्ञान है कि किस फसल के साथ पास में कौन फसल कौन स्पीसीज बैठ सकते हैं, किस फसल के बाद कौन फसल लगाना है और कौन कौन फसल का कितने वैरायटीज़ है, कितने वैरायटीज़ है जो जिस वैरायटी इसी सॉयल और इसी पर्यावरण के साथ बहुत अडेप्टेड हो, तो ये सब ज्ञान मिल के जो मिश्रित खेती चल रहे हैं वो ये विकल्प। जहाँ कि गाँव रे आज ଯଦି ଆମେ ଗାଁ ଭାଇମାନେ ମିଳିମିଶି ଅଛୁ, ଏମିତି ଗାଁ ବାନ୍ଧିକି ଯଦି ଏମିତି ମକା କି କାଙ୍ଗୁ ଯାହା ବିହନ ବି କାହାର ପାଖରେ ନଥିବ ଆମେ ତାହାକୁ ଉଦ୍ଧାର ନେଇକି ବି କରିପାରିବୁ। ତାପରେ ତାହାର ତା ଏ ବର୍ଷ ଯଦି ନ ପାଚିଲେ ଆଉ ତାକୁ ମଧ୍ୟ ଏମିତି ଖାଇବା ପାଇଁ ବି ନଥିବ ବୋଲେ ସାହାଯ୍ୟ କରିବୁ। ତାପରେ ପଡ଼ିଶା ଘରକୁ ବି ଦିଆ ନିଆ କରିବୁ, ପିଲାମାନେ ଏମିତି ଅସୁବିଧାରେ ଦୁଃଖରେ ଅଛନ୍ତି ବୋଲିକି ଖାଇବା ପାଇଁ ବି ଦେବୁ। ତାପରେ ଆଉ କେତେ ଲୋକ ଗରିବ ଲୋକ ମଧ୍ୟ ଖାଲି ଡଙ୍ଗରକୁ କା ବଞ୍ଚି ରହିଛି, ସେଥିପାଇଁ ଏ ଜଙ୍ଗଲକୁ ଆମେ କାହାକୁ ଛାଡ଼ିଦେବୁ।